कर तपैया दुष्ट बिना भइए पमई यखुर दिता भूत वायुक्ति बिल्ला फकदिस्तम सकबिल उर्वते उसका लन फिसा बदाहा वल्लाह समीउ अलीम अल्लाह वलीउल लजीन आमनु युखरिजुहुम मिन अज़्ज़ुलुमाति इला नूर सदक अल्लाह अज़ीम وبلغنا رسول النبي الكريم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله عزة واحترام کے لائق نمازی بھائی و دوست و بزرگو اللہ رب العزت کا لا تعداد مرتبہ شکر کی جس کی توفیق سے درس قرآن کی برابر گلیوں میں ہم سب حاضر ہیں دعا ہے کہ خالق کائنات یہ برکت والی گلیاں ہم سب کے لیے نجات اور بخشش کا ذریعہ فرمائے آج کے درس قرآن میں بڑی اہم تعلیم اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا لا اکراہ فی الدین کہ دین میں جبر نہیں ہے دین میں جبر نہیں ہے اس حوالے سے سورہ فاتحہ کے درس میں ایک بڑی ڈیٹیل کے ساتھ میں نے آپ سے تفصیلی گفتگو عرض کی تھی کہ دین اللہ تعالیٰ کے ان مشترکہ حکموں کو کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے ہر نبی اور ہر رسول کے دور میں جاری فرمائے یعنی اللہ کے جتنے بھی مشترکہ حکم ہیں جو سب امتوں پر اور سب قوموں پہ نازل ہوئے اس میں نماز کا ہے زکوٰۃ کا ہے حرام جانوروں کے بارے میں ہے حرام کاموں کے بارے میں ہے وغیرہ وغیرہ یعنی جو مشترکہ باتیں ہیں ان کو دین کہتے ہیں اور جو اللہ تعالیٰ نے ہر رسول کے دور میں خصوصی طور پر کوئی الگ حکم جاری فرما دیا وہ شریعت کہلاتی ہے جس طرح سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے لیے ساری کائنات کی زمین کو مسجد بنایا گیا ہے تو یہ حضور کے لیے خاص ہے اسی طرح جو ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کے لیے تیمم جو ہے یہ جائز قرار دیا گیا ہے یہ بھی خاصیت ہے تو دین ان مشترکہ باتوں کو کہتے ہیں جو سب کے لیے لازم ہے تو ان کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ لا اکراہ فی الدین دین میں جبر نہیں جبر نہیں یعنی کسی کے لیے یہ اجازت نہیں ہے کہ وہ کسی سے اس کا کوئی دین چھڑوا کر اس کو زبردستی دین اسلام میں لے کے آئے یہ جائز نہیں اسلام کا مزاج یہ ہے اور اسلام کی اسلام کی تعلیم یہ ہے کہ آپ اللہ اس کے رسول کی بات کو لوگوں تک ڈلیور کریں اور یہاں پر یہ ہمارے لیے بڑی خاص بات ہے کہ جب دین کے معاملے میں جبر نہیں ہے تو ہمارے ہاں تو ایک پیر کا مرید بنانے کے لیے جبر کیا جاتا ہے ایک جماعت کا رکن بنانے کے لیے جبر کیا جاتا ہے ایک تنظیم کا رکن بنانے کے لیے جبر کیا جاتا ہے اور پھر اس پہ ایک جھگڑے ہوتے ہیں کہ تو اس جماعت میں چلا گیا تو اس عید کا مرید ہو گیا تو اس مدرسے میں چلا گیا وغیرہ وغیرہ تو جب دین کے معاملے میں جبر نہیں ہے تو یہ تو اس کے مقابلے میں ہمارے چھوٹے معاملات ہیں ان میں بھی جو ہے جبر کرنا جائز نہیں ہوگا ایک بات اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جبر کا معاملہ دین کے اعتبار سے میں بالفرض کوئی قوم اگر اللہ تعالیٰ کے کسی نبی کی لائی ہوئی شریعت پر پیروکار ہے جس طرح اہل کتاب ہوتے ہیں اب اگر صحیح معنوں میں کوئی اہل کتاب ہے کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کا پیروکار ہے یا حضرت عزیر کا پیروکار ہے کسی بھی نبی اور رسول کا پیروکار ہے مشرک نہیں ہے اس کی کتاب کے مطابق زندگی گزارا ہے اچھا یہ بات اس کے لیے کہ آپ ایسا نہیں کر سکتے کہ آپ اس نبی کی جو تعلیم کے مطابق زندگی گزار ہے اس کو زبردستی چھڑوا کر ڈنڈے کے زور پہ
उसको दीन इस्लाम में दाखिल करे नहीं, बल्कि इस्लाम कहते हैं आप तबलीग करें, अल्लाह का हुक्म है उसको सुनाए, और वो खुद अगर दीन की तरफ आ जाए तो ये उसके लिए एजाज की बात है। और फिर यहाँ पर ये मामला काफिरों के लिए नहीं है। बास लोगों के जहन में ये सवाल आता है कि दीन जो है अखलाक से पहला है, नहीं, बल्कि दीन फैलाने के लिए जब तलवार उठाने की जरूरत पड़ती है तो फिर दीन जो है तलवार के जरिए भी फैलता है। अल्लाह ताला ने जिहाद के जो अहकाम नाज़िल फरमाए हैं ये इसलिए है कि अगर कोई काफिर वो तुम पर हमला आवर होते हैं और वो जो है तुम्हारे दीन पर कोई अटैक करते हैं तो फिर तुमने जो है उनके मुकाबले में अपने आप को तैयार करके इस्लाम के झंडे को बुलंद करना है। और जो पहले से किसी दीन में मजहब में वो अपने आप को रखता है तो उसमें आप जो है वो जगह नहीं कर सकते, क्योंकि ये अल्लाह की मंशा है। मैंने उस दिन भी अर्ज किया था, कुरान मजीद में अल्लाह ताला एक जगह इशारा फरमाता है कि अगर अल्लाह ताला चाहता तो सारे मोमिन होते, सारे मोमिन होते, अल्लाह ताला चाहता तो सब एक बात पे कायम होते, लेकिन अल्लाह की मंशा ये है कि अल्लाह ने अकल दिया, शऊर दिया, कान दिए, नाक दिया, ज़ुबानें दी, ताकि लोग जो है अपने बारे में खुद फैसला करें और हिदायत के रास्ते का इंतखाब करें। और फरमाया वाली ला इकरा फी दीन, दीन में जबर नहीं, का तबय्यन रुश्द मिन अल-हुदा, अल्लाह ताला ने हिदायत को गुमराही के मुकाबले में वाज़ह कर दिया है, यानी अल्लाह ने इंसान के लिए दोनों चीजें वाज़ह कर दी है, बता दी है कि ये गलत है ये ठीक है। जरा कुरान मजीद में आते हैं हमने इंसान के लिए दो रास्ते वाज़ह कर दिए, ठीक है, हर इंसान को पता है कि ये गलत है ये सही है, ये गलत है ये सही है, उसको पता है इस रास्ते पे चलेंगे तो इसकी मंजिल जन्नत है, इस पे चलेंगे इसकी मंजिल दोज़ख़, यार पते को पता है। और फरमाया फमन यकफुर बिताबूत, और जो इनकार करता है कुफ्र का, वह युमिन बिल्लाह, और अल्लाह पर सही ईमान रखता है, फकद इस्तमसका बिल-उरवतिल वुस्का, वो ऐसे है कि जैसे उसने एक मजबूत दस्ते को थाम लिया है, लन फिसाम लहा, और ये कभी टूटने वाला नहीं है। यहाँ पे उरवतुल वुस्का से मुराद क्या है, दीन इस्लाम, यानी जो बंदा जो है अल्लाह पर सही ईमान लाता है वो ये उसने दीन इस्लाम के दामन को थाम लिया है, और जो दीन के दामन को थाम लेता है फिर ये दीन का मिजाज है कि जब इसका नूर, इसकी बरकत, इसका असर वो दिल में उतर जाता है तो फिर चाहे उसको अंगारों पे क्यों ना लिटा दिया जाए, चाहे उसको जो है वो किसी जो है कपड़े में जो है लपेट के आग के लिए क्यों ना रखा जाए, या उसके जिस्म पे कील क्यों ना ठोक दिए जाए, जिसके दिल में फिर दीन का नूर उतर जाता है, अल्लाह फरमाते हैं कि ये मरते दम तक उसके साथ रहता है, और अल्लाह इसके बदले में उसको दुनिया में भी अजर अता करता है और मरने के बाद भी अजर अता करता है। जिस तरह कुरान मजीद में इरशाद होता है इल्लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहात फलहुम अज्रुन गैरु ममनून, कि जो ईमान वाले हैं नेक अमल वाले हैं उनके लिए वो अजर है कि जो कभी खत्म ही नहीं होगा, जो कभी खत्म ही नहीं होगा। तो दीन इस्लाम के साथ जुड़ने वाला वो ऐसे अजर का हकदार बन जाता है कि जो कभी खत्म नहीं होता, जो कभी खत्म नहीं होता। और फिर ये बात हकीकत है, सहाबा किराम की तारीख हमारे सामने मौजूद है, सहाबा किराम के साथ कौन सा जुल्म जो है वर्बा नहीं रखा गया, हजरत सिद्दीक अकबर के साथ क्या नहीं हुआ, हजरत उमर फारूक के साथ क्या नहीं हुआ, दीगर सहाबा किराम उनके साथ सोशल बैकाट किया गया, उनसे नातलकी की गई और उनके साथ जो है अपना बड़े जुल्म और तशद्दुद किए गए और उनको चटाइयों में लपेट के आग लगाई गई, घरों पे लिटाया गया, लेकिन जब भी उनसे कहा जाता कि कलमा मोहम्मद छोड़ दो तो हाथ से आधी जुल्म सहने के बाद भी कहता कि इस जान का कुर्बान करना तो कबूल है लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह छोड़ना कबूल नहीं। हर सुन सह वो कहते हैं ना कि तू जो हो के तुम शुरू ईसा मुझे हजार दे, ये नशा वो नशा नहीं जिसे तेरी तुलसी उतार, वो दीन का नशा और दीन का नूर और बरकत जब घर तक जाती है
फिर वो ऐसी मजबूत दोस्ती होती है कि अल्लाह ताला उसका अजर अता करता है। और फरमाया वल्लाहु समीउन अलीम, अल्लाह ताला सुनने वाला और जानने वाला है। अल्लाह को मालूम है कि कौन दीन के साथ मुखलिस है, अच्छा है, मजबूत है, और किसका जो दामन है वो दीन के साथ जुड़ा हुआ है और किसका दामन दीन के साथ जुड़ा हुआ नहीं है, इस बात को अल्लाह जानता है। फरमाया अल्लाह वलीउन नज़ीना आमन, अल्लाह मोमिनों का मददगार है। वली का माना मुहिब भी है, वली का माना मददगार भी है, वली का माना हिमायती भी है। अब यहां पर अगर देखा जाए, फरमाया अल्लाह वलीउन नज़ीना, अल्लाह मोमिन बंदों का मददगार है, अल्लाह मोमिन लोगों के साथ मोहब्बत करने वाला है। उसकी मोहब्बत का अंदाजा करें कि वो कितनी मोहब्बत करता है मोमिन बंदों से, कि ये मोमिन बंदा अल्लाह की तरफ चल के आता है तो अल्लाह की रहमत जो है दौड़ के उसका इस्तेमाल करती है। अगर ये एक कदम चल के आता है, अल्लाह की रहमत जो है एक बारिश तो बढ़कर उसका इस्तेमाल करती है। अल्लाह कितना प्यार करता है मोमिन से कि हम जो है बतौर इंसान बशरी तकाजों के मुताबिक दिन में रात में कई गलतियां कर बैठते हैं, लेकिन उसकी मोहब्बत देखेंगे, वो सब कुछ देखने के बावजूद भी हम पर अपनी रहमतें और बरकतें लगातार निछावर कर रहा है, वो हमें खिला रहा है, पिला रहा है। ये उसकी मोहब्बत है कि इस धरती ने और इस जमीन ने हमें अभी तक बर्दाश्त कर रखा है, ये उसकी मेहरबानी है, कमाल उसका इनाम है अपने बंदों पर। जो है वो सब कुछ देखने के बावजूद भी जो है अपनी मखलूक से, अपने मोमिन बंदों से जो है वो प्यार करता है। और उसके प्यार का अंदाजा क्या है, तरीका क्या है, अंदाज क्या है? फरमाया अल्लाह मोमिनों से प्यार करता है, अल्लाह ताला अपने मोमिन बंदों को अंधेरों से निकालकर रोशनी के रास्ते पे चला देता है। ठीक है, और जब भी आपको हिदायत मिले तो आप इसको बतौर खास अल्लाह का फसल समझा। नमाज पढ़ने की तौफीक नसीब हो गई, समझ ले कि अल्लाह ने प्यार किया, आपको यह सादत नसीब हो। मोहम्मद हुसैन बगदादी रहमतुल्लाह ताला ने, आपने कूफा की मंडी से जो है एक नौकरानी खरीदी, लौंडी खरीदी, और उसको घर में काम के लिए रखा। वो नौकरानी क्या करती कि घर के काम काज करके ना जब रात को कामों से फारिग होती तो सल्ला बिछा लेती और अल्लाह की इबादत में मशगूल हो जाती। इबादत करते करते फिर वो दुआ करती कि या अल्लाह जो तुझे मेरे साथ मोहब्बत है उस मोहब्बत के सदके मुझे माफी अता फरमा। या अल्लाह जो तू मुझसे प्यार करता है, तू मुझसे मोहब्बत करता है, उस मोहब्बत की वजह से मेरे गुनाह माफ फरमा। मोहम्मद हुसैन बगदादी ने सुना तो उसने समझाया कि ऐसे न कहा करो कि आई अल्लाह जो तू मुझसे मोहब्बत करता है, बल्कि ये कहा करो कि या अल्लाह जो मैं तुझसे मोहब्बत करती हूँ उस मोहब्बत के सदके मुझे माफी दे। तो वो लौंडी जो थी, नौकरानी, वो कोई साहिब मार्फत थी, वो कहने लगी मैं ठीक कहती हूँ, तू गलत कह रहा है, मैं ये जो दुआ कहती हूँ कि या अल्लाह जो तू मुझसे प्यार करता है उसके सदके मुझे माफी दे, ये उसके प्यार की अलामत तो है कि वो रब रात गए मुझे मुसल्ले पे खड़ा कर देता है और तुझे जो है वो सुला देता है। ये रब की मोहब्बत है कि मुझे सजदे के बगैर नींद नहीं आती और तू बगैर सजदे के लेट जाता है। ये उसकी मोहब्बत है कि मुझे अपनी बारगाह में आने के काबिल समझता है और मैं उसकी बारगाह में सजदा करती हूं। तो ये अल्लाह की मोहब्बत की निशानी होती है कि अल्लाह किसी को नमाज की, रोजे की, दीन की, कलमे की तौफीक अता फरमा दे। तो इसी बात को अल्लाह ने बयान फरमाया कि अल्लाह मोमिनों से मोहब्बत करने वाला है कि उनको जो है अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ लाता है। वल्लज़ीना काफरू, और जो काफिर है, औलियाउहुम ताग़ूत, वो जो है दोस्त है, उनके दोस्त जो है वो शैतान है। युख्रिजुहुम मिनन्नूरिल ज़ुलुमात, और वो शैतान उनको रोशनी से अंधेरों की तरफ धकेलते हैं। उलाइका असहाबुन नार फिहा खालिदून, और ये दोस्ती है और ये दोज़ख़ में हमेशा रहेंगे। यानी हर दौर में रहमान के साथ जो है वो शैतान ने मुकाबलाबाजी की,
हर दौर में हैं के साथ शर में टक्कर लिए, हर दौर में यजीदी भी रहे हैं, हुसैनी भी रहे हैं, हर दौर में फिराउन भी रहे हैं और मूसा के पैरोकार भी रहे हैं, हर दौर में नबरूद भी रहे हैं और इब्राहिम अलैहिस्सलाम के पैरोकार भी रहे हैं, और ये मुकाबला कयामत तक चलता रहेगा। खुश नसीब वो होगा जो शैतानों की दोस्ती से अपने आप को नातअल्लुक करके अल्लाह और उसके रसूल की दोस्ती का दम भरने वालों के साथ अपने आप को रखेगा, तो फिर अल्लाह ताला उसको अंधेरों से निकाल कर रोशनी की तरफ लेके जाएगा। और ये उसका खास करम होता है, खास तौफीक होती है कि जब किसी को अल्लाह ताला नेकी की तौफीक अता फरमा दे, जब कोई भी तौफीक मिले इसको अल्लाह की मोहब्बत का इजहार समझा करे और अपने आप को अल्लाह की तालीम और अल्लाह के हुक्म की पैरवी में जो है पहले से ज्यादा मसरूफ रखा करे। जो जो हम अल्लाह के हुक्म की पैरवी में अपने आप को आगे करेंगे, वैसे वैसे अल्लाह ताला हमारे लिए अंधेरों को दूर फरमाता जाएगा, रोशनी अता करता जाएगा, और फिर ये रोशनी वो होगी कि जो कब्र में भी हमारे साथ होगी, हश्र में भी हमारे साथ होगी, और कदम कदम पे अल्लाह ताला इस नूर और इस रोशनी की बरकत से अपनी बरकतें अता फरमाएगा। अल्लाह के हुजूर इल्तिजा है कि अल्लाह ताला इस रोशनी को सीखने समझने सीने में जज़्ब करने और जिंदगी में और मरने के बाद अल्लाह इसको साथ ले जाने की तौफीक अता फरमाए। वाकई अल्लाह اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم صلاه الله وتسليما وعلى كل رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي اللهم انا نسالك الفرج والعافيه والمعافاه في الدين والدنيا والاخره يا حي يا قيوم برحمتك نستغفرك صلاتك ان الى انفسنا طرفت عين واصل لنا شؤوننا Sallallahu alaihi wasallam.